Yes. राजकुमार आप इतनी बड़ी फिल्म का हिस्सा थे, इतने सारे अवार्ड से गुजर चुकी है, कितना प्राउड फील करते हैं? बहुत प्राउड फील करते हैं। आई थिंक हंसा सर की हर फिल्म पे हम बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील करते हैं। शाहिद, सिटी लाइट्स, अलीगढ़, अभी ओमेटा है, सिमरन है, आई थिंक ही इज़ अ फैमिली नाउ, ही इज़ मोर देन अ फिल्म मेकर। सो इट्स लाइक यू नो घर की घर वही जैसे शादी होती है, वो जो खुशी है ना, इट्स दैट काइंड ऑफ हैप्पीनेस। इसके अलावा हर फिल्म का हिस्सा रहा है, तो कैसी बॉन्डिंग है आपकी हंसा सर के साथ? It's amazing, yeah, the kind of bonding we have, we really can't define that. You know, it's very rare that something like this happens between a director and an actor. But I'm very glad and I'm overwhelmed that we share this kind of relationship now. Oh yeah, yes. It's a huge honor. I think, as far as I know, I think he's the first Indian who has received this award. And I think that's the thing working with Hansal sir. I think we both worked in City Lights together. And Manoj sir totally deserves it. I mean, that absolutely. Kind of performance is rarely seen. I think it's one of the finest performances of the year. Second time you go into now in the Simran. So how was the experience working? Which what second time? Which is the second film? Second. No, I'm who? No, I don't think so. I'm in Simran. ये वाली जो सिमरन है वो राज के बिना है। Okay. But how important do you think Aligarh is in the context of breaking stereotypes about homosexuality? Do you think? It is very important. I think we as filmmakers are also opening up to the idea now. I saw Kapoor and Sons, and now Aligarh, and there was Bombay Talkies. I think I'm very happy that you know we are the perception and the scenario and the way we portray gay characters on screen is definitely changing, and thanks to filmmakers like Hansal sir, Karan Johar and the writers, I think it's a great change. Iske alawa Bollywood ke jo award shows hai unko bhi apna nazariya badalna chahiye is tarah ki choti. I really can't comment on that. Yeah, kya kisko kya karna chahiye, hamara jo kaam hai hum wahi kar sakte hain. Hamara kaam hai camera ke samne imandar rehna, apne aur se kaam karna. Baki jo jisko I won't say, because you know I got an award for Shahid, Filmfare award. So I don't know who to change what, yeah. But I think the kind of response we get from the audience and the kind of love we get from you guys is more than any award. Special compliment for your character. A lot of great comments, yeah. He spoke Malu so well. yeah. So that was Indian, yeah, that was quite a task, but I think I managed pretty well. Patrika, what do you want to say about the Indian award shows? Is there a choti filmon ko bhi chance milna chahiye? I don't know. I think there's a criteria. There are jury members. There's a jury member who's sitting there and choosing the film. So I'm sure they know their job, and yeah. But getting an award like what he got in Australia, yeah, is way bigger than a lot of awards. So I'm very happy that Manoj sir has got it, and I'm sure in future, in couple of months, he's gonna get much more of them. When can we see you both together? I think soon. Really soon. We are going to collaborate. Yeah, there's something that we both are reading and thinking about. So I guess after City Lights, it's time that we should come back together. कब का कर देना चाहिए था यार, वो तो जिन लोग जो लगा के गए थे उन लोगों ने भी अबॉलिश कर दिया कब का। हम लोग पता नहीं क्यों उनसे बस एक ही चीज़ सीख के उनके उसको पकड़ के बैठे हैं, और भी बाकी बहुत कुछ चीज़ें सीखने के लिए जो हम सीख सकते हैं, अच्छी बातें वैसे से, पर 377 को पकड़ के बैठे हैं। आई थिंक डेफिनेटली उसको अबॉलिश कर देना चाहिए, इट्स हाई टाइम। बहुत कमाल की फिल्म है ऑफकोर्स, और हंसल साहब ने बनाई है फिल्म, मैंने देखी है, मैंने बहुत पहले देख ली थी फिल्म, और बहुत ही इम्प्रेस हुआ था मैं मनोज भाई की परफॉर्मेंस से। ऑफकोर्स मूवी को
देखिए कुछ फिल्में होती हैं जो जिनको बाहर बहुत अप्रिसिएशन मिलता है, जिसमें रमन राघव भी है, रमन उसमें मुझे भी अवार्ड मिला था जहाँ पे स्पेशल मेंशन का मनोज भाई को बेस्ट एक्टर का मिला। कुछ फिल्में होती हैं जिनको बाहर बहुत पसंद किया जाता है, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पे थोड़ा सा है, वक्त लगेगा अभी। मुझे भी मिला अवार्ड यार, और मनोज भाई मेरे सीनियर हैं, उनसे बहुत कुछ सीखा है मैंने। अनबिलीवेबल परफॉर्मेंस है मनोज भाई की। आई थिंक बहुत कम एक्टर हैं हमारी कंट्री में जो कर पाएंगे इस तरह। अनफॉर्चुनेट है जिस तरह की मनोज भाई की परफॉर्मेंस की, स्पेशली अगर मैं कहूँ कि मनोज भाई की परफॉर्मेंस में सराहना होनी चाहिए। अभी तो यही है कि स्वस्थ रहें दोनों, जच्चा बच्चा जो है ऊपर वाले से दुआ बहुत ही अच्छे से परवरिश हो और बहुत अच्छे से स्वस्थ रहें ये ज़्यादा। मेरी तो अभी रईस ही है जो आई गई। दूसरी जी बात है कि अच्छा है कि भाई उन्होंने वहाँ फिल्म रिलीज हो रही है, गुड, हमारा तो और कलेक्शन ही बढ़ेगा। अलीगढ़ इतने सारे माइलस्टोन्स पार कर रही है तो कितना प्राउड फील करते हैं, और आपको जो अवार्ड से नवाजा गया है उसके लिए क्या कहना चाहेंगे? अलीगढ़ की जो जर्नी शुरू हुई थी फरवरी में इस साल, और उसके बाद हमें नहीं लगा था कि ये इसकी जो जर्नी होगी इतनी लंबी होगी, और अभी भी चल रही है। जब हम आपसे बात कर रहे हैं कई सारे देशों में इसको दिखाया जा रहा है और इसको सराहा जा रहा है। मुझे जो अवार्ड मिला है, मैं हमेशा मानता हूँ कि किसी भी एक डिपार्टमेंट में जब अवार्ड मिलता है तो पूरी फिल्म को मिलता है, और ख़ास करके डायरेक्टर को मिलता है, क्योंकि ये डायरेक्टर का विजन था हंसल मेहता का। और मैं आई कैन टेल यू हाउ थैंकफुल आई एम टू हंसल फॉर गिविंग मी दिस रोल। आपके लिए कितना मायने रखता होगा? बहुत ज़्यादा, क्योंकि आप सिर्फ अपनी कंट्री में आप किसी अवार्ड फंक्शन में आपको अवार्ड नहीं मिल रहा, एक ऐसा फंक्शन है जहाँ पे 78 कंट्रीज़ पार्टिसिपेट करती हैं, 78 कंट्रीज़ के फिल्मों में से कुछ फिल्में चुनी जाती हैं, कुछ परफॉर्मेंसेज चुनी जाती हैं, सारे डिपार्टमेंट में जो नॉमिनेशन होता है वो 78 कंट्रीज़ की फिल्मों को देख करके किया जाता है। That is why this is the most important award for Asia Pacific. Right. इसके अलावा जो हमारे बॉलीवुड में बहुत सारे अवार्ड शोज होते हैं, जी, तो डू यू थिंक मतलब इस अवार्ड शो जैसे जो फिल्म सराहते हैं उस तरह के कोई अवार्ड शो होने चाहिए हमारे बॉलीवुड इंडस्ट्री में? नहीं, हिंदुस्तान में होनी चाहिए, इंडस्ट्री में हो चाहे नहीं हो, लेकिन हिंदुस्तान में एक ऐसा फेस्टिवल होना चाहिए जहाँ पर एशिया और के सारे जो फिल्में हैं उनको बड़ी बारीकी से देखा जाए, उस तरह के नॉमिनेशन किया जाए। अवार्ड जो हैं और कुछ नहीं होता, इनसे काम नहीं मिलता है आपको, लेकिन अवार्ड ये एक टाइम होता है रिकग्नाइज करने का। एक नॉमिनेशन जब इस तरह के प्लेटफॉर्म पे होता है वो भी अपने आप में बहुत बड़ा अवार्ड होता है। जो मेरे साथ में जितने भी नॉमिनेटेड थे वो इस कैटेगरी में सारे के सारे विनर थे, सारे के सारे ग्रेट एक्टर थे, चाहे कोई साउथ कोरिया का था, कोई इराक का, कोई ईरान का था, कोई अमेरिका का था, तो नवाज था नॉमिनेशन में, तो ऑल ऑफ अस वर विनर्स, उसमें से एक उन्होंने चुना, वो ज्यूरी के ऊपर डिपेंड करता है। इसके अलावा बेस्ट कॉम्प्लीमेंट क्या मिला था आपको अपने किरदार को लेकर? नहीं, बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छे अच्छे वहाँ पर जो जितने बड़े बड़े दिग्गज आए थे जो उस ज्यूरी जो ज्यूरी में थे उनका नाम सुन के ही मैं डर गया था कि मुझे तो लग ही नहीं रहा था कि मुझे कोई अवार्ड मिलेगा, जिस तरह के नाम उस ज्यूरी में शामिल थे। लेकिन सारी ज्यूरी ने ये कहा कि जो अलीगढ़ और फिल्म है या जो परफॉर्मेंस है वो उसको देखते हुए यही लगा उनको कि सबसे डिफिकल्ट परफॉर्मेंस उनको लगी फिल्म में। इस तरह की फिल्म को बहुत सारे अवार्ड्स मिलते हैं, क्रिटिकली भी एक्लेम होती है, लेकिन कमर्शियली अच्छा नहीं कर पाते, तो उसके पीछे क्या रीज़न है? देखिए क्या है, पहली बात तो ये है कि मैं हमेशा पत्रकार बंधुओं से ये कहता हूँ कि आप बॉक्स ऑफिस कलेक्शन देखना बंद कीजिए, और लोगों की जो क्वालिटी ऑफ वर्क है उस पर जाइए, क्योंकि बॉक्स ऑफिस कलेक्शन देखने के लिए अलग डिपार्टमेंट है, अलग लोग हैं वो देखते हैं। मैं बॉक्स ऑफिस पे सोच करके कोई फिल्में करता नहीं हूँ,
तो इसलिए बॉक्स ऑफिस पे चलती है कि नहीं चलती है, और तीन दिन में आप बिजनेस को रैप अप कर देते हैं। लेकिन अलीगढ़ जैसी फिल्म आज तक अलग अलग यात्रा कर रही है, वो कोई फ्री में तो कर नहीं रही है। उसका जो पैसा आएगा या आ रहा होगा उसका हिसाब कोई रख रहा है? आप में से कोई रख रहा है? नहीं रख रहा है। तो इस तरह की फिल्में लॉन्ग लास्टिंग होती हैं, इस तरह की फिल्में ज़्यादा लंबे समय तक लोगों के बीच रहती हैं और अपना पैसा बनाती हैं, उसके ज़्यादा प्रॉफिट भी देती हैं। खैर, वो हमारा डिपार्टमेंट है ही नहीं। एक्टर का काम है एक्टिंग करना, एडिटर का काम है एडिटिंग करना, कैमरामैन का काम है कैमरा करना, इसमें पैसा कहाँ से आता है? नाम शबाना है जिसमें एक सपोर्टिंग रोल कर रहा हूँ। रामू जी की फिल्म में कई सालों के बाद रामू ने मुझे डायरेक्ट किया, उसकी बहुत खुशी है। स्पेशल अपीयरेंस किया है मैंने सरकार 3 में, दो अंग्रेज़ी फिल्में अमेरिकन प्रोडक्शन है उनको किया है। इसी तरह से थोड़ा बहुत काम करता रहता हूँ, आप लोगों की दया है। कौन सी फिल्म? अलीगढ़ की मूवी, आपकी मूवी अलीगढ़ है। अच्छा, लोग निर्जा और दंगल के लेवल की माने मान रहे हैं लोग, तो अलीगढ़ इस साल की सबसे बेस्ट फिल्म पीरियड। कितनी स्पेशल होने वाली है ये, इतने सारे अवार्ड शो में उसको सराहा गया है, कितना प्राउड फील करते हैं इस फिल्म? इस फिल्म के लिए हमें कोई भी अवार्ड, कोई भी लिस्ट, उससे बड़ा मतलब लोगों का प्यार है कि वो प्यार। पिछले साल अक्टूबर में ये फिल्म प्रीमियर हुई थी बुसान फिल्म फेस्टिवल में, और तब से लेके आज तक हमें इस फिल्म के लिए इतना प्यार मिल रहा है, और वो प्यार हमारे लिए सबसे बड़ा अवार्ड है। बाकी मतलब अवार्ड्स को ज़्यादा मायने देना मेरे सोचने में उचित नहीं है। इसके अलावा मनोज वाजपेयी को भी काफ़ी अच्छा अवार्ड मिला है एशिया पैसिफिक का, वो को लेकर क्या कहना चाहेंगे, उनकी परफॉर्मेंस के लिए क्या कहना चाहेंगे? मनोज वाजपेयी की परफॉर्मेंस के बारे में क्या कहूँ भाई, मतलब मैं बहुत छोटा हूँ इतने बड़े परफॉर्मेंस के बारे में कुछ भी कहने के लिए, लेकिन इतना कह सकता हूँ कि शायद ही बहुत कई सालों में इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस हिंदी सिनेमा ने देखा, और इस बात को रिकग्नाइज़ किया एप्सा ने, जो एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड्स है, जो जिनको मतलब कई लोग एशिया के ऑस्कर मानते हैं, उन्होंने इस बात को पहचाना। वो न सिर्फ मनोज वाजपेयी जैसे आर्टिस्ट, बल्कि हमारी फिल्म के लिए बहुत बड़ी सराहना है। फिल्म बनने से पहले और अब इतनी सराहना मिलने के बाद ये जर्नी कैसी रही आपकी? जर्नी तब कंप्लीट होगी जब सेक्शन 377 इस देश से हटाया जाएगा, तब इस फिल्म की जर्नी हम कहेंगे कि कंप्लीट हुई है। क्योंकि वो इनजस्टिस जो सेक्शन 377 के ज़रिए, जो होमोफोबिक सोसाइटी के ज़रिए आज भी हमारी सोसाइटी में है, वो जब तक नहीं हटेगा तब तक हम नहीं मानेंगे कि हमारी फिल्म सफल हुई है। बिल्कुल भाई, देखिए ये सारे जो है आपके ह्यूमन राइट्स, आपके निजी राइट्स हैं, जिनको हमें इसके लिए भी लड़ाई होनी भी नहीं चाहिए। तो हमारे टीम के एक मेंबर है जो अभी फ़िलहाल दिल्ली में है, इसी राइट के लिए लड़ रहे हैं। आपकी जो सोच थी पिक्चर बनाने से पहले, सोच पे लगता है आपको मनोज वाजपेयी खड़े उतरे हैं? बिल्कुल, मनोज वाजपेयी भाई, मैं वही कह रहा हूँ कि भाई मेरे लिए मतलब छोटे मुंह बड़ी बात हो जाएगी कि मनोज वाजपेयी खड़े उतरे। मतलब वो मतलब इस देश के महान एक्टरों में से एक है, और उनके बारे में कुछ कहना मतलब मेरे जैसे या किसी के लिए भी मतलब बहुत छोटी बात होती है। मूवी को निर्जा और दंगल के लेवल का कंसिडर किया जा रहा है, इस बात से आपको खुशी मिलती है? भाई हर फिल्म अलग होती है, हर फिल्म की अपनी एक किस्मत होती है। निर्जा बहुत ही बेहतरीन और खूबसूरत फिल्म है, और दंगल मैं कल देख रहा हूँ, तो मैंने सुना है कि बहुत ही कमाल की फिल्म है। तो हर फिल्म की को अलग से देखना चाहिए, उनको कंपेयर करना मतलब हर एक फिल्म के साथ नाइंसाफ़ी है। आपकी मूवी आ रही है सिमरन जी, तो आपने एक सॉन्ग में कंगना को कंसीडर किया है? सॉन्ग में वो पिक्चर की हीरोइन है भाई। अच्छा, एक सॉन्ग कर रहे हैं आप? हाँ सॉन्ग कर रहे हैं, लेकिन पिक्चर की हीरोइन कंगना रनौत है। अब मतलब थोड़ा जल्दी है उस फिल्म के बारे में बात करने के लिए, क्योंकि फिल्म सितंबर 15 2017 में रिलीज़ हो रही है। हमने उसकी शूटिंग कंप्लीट हो गई है, और हम अभी पोस्ट प्रोडक्ट एडिटिंग और पोस्ट प्रोडक्शन शुरू करेंगे। लेकिन इतना कहूँगा कि मुझे अलीगढ़ के बाद
शाहिद के बाद, राजकुमार राव और मनोज वाजपेयी के बाद एक महान अभिनेता के साथ दोबारा काम करने का मौका मिला। नाम तो करेक्ट ले रहे अलीगढ़, अलीबाग कह रहे नहीं। मैंने फिल्म देखी और बहुत कमाल की फिल्म है, और मैं समझता हूँ हंसल ने बहुत अच्छी फिल्म बनाई है। मनोज जो सब लोग जानते हैं हमारी इंडस्ट्री के बेहतरीन बेहतरीन कलाकारों में से एक हैं, उन्होंने क्या किरदार निभाया है और क्या खूबसूरती से फिल्म लिखी गई है, तो मैंने बहुत एंजॉय की। और मुझे बहुत खुशी है यार कि इस फिल्म को इतने एक्लेट्स मिल रहे हैं, दुनिया भर में लोग इस फिल्म को पसंद कर रहे हैं, मनोज के काम की तारीफ हो रही है, हंसल के काम की तारीफ हो रही है। सो आई एम वेरी हैप्पी, और दोस्तों के साथ उनकी खुशी में शामिल होने हम यहाँ आए। बिल्कुल, अच्छी फिल्मों को बढ़ावा मिलना चाहिए यार, और अब मुझे लगता है बढ़ावा मिल भी रहा है। आप इतने सारे लोग आज यहाँ अलीगढ़ को सेलिब्रेट करने आए हैं, उस फिल्म को इतने सारे एक्लेट्स मिले हैं, इतने सारे फेस्टिवल में फिल्म को पसंद किया है, हिंदुस्तान में क्रिटिकल अक्लेम फिल्म का बहुत कमाल का था, मनोज के काम की बहुत तारीफ हो रही थी, एक नई तरह की फिल्म थी, हंसल के काम की बहुत तारीफ हो रही थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो एक्लेट्स जो बढ़ावा जिसे आप कह रहे हैं वो ज़रूर मिल रहा है आजकल। मतलब आई एम हैव टू टॉक अबाउट अलीगढ़ यार, जॉली का टाइम आएगा तो बात करते हैं जॉली। बहुत अच्छा नहीं, आप जैसे लोग कहते हैं अच्छा ट्रेलर है तो मानने का मन करता है, उम्मीद करता हूँ आप लोग मजाक नहीं कर रहे। बट ऑन अ सीरियस नोट, वी आर वेरी हैप्पी, माई प्रोड्यूसर्स कास्ट अक्षय एंड एवरीबडी इज वेरी हैप्पी द काइंड ऑफ फीडबैक दैट वी आर गेटिंग फॉर जॉली LLB 2 ट्रेलर। Thank you very much. I think it's a great film, and Hansal Mehta I think is one of the most amazing, beautiful directors we have, and I love watching his films. I love Shahid, and this is just another amazing, beautiful film on made on such an amazing, beautiful subject, and so sensitively made, so well made. And of course, we can't stop talking. When you talk about Aligarh, you have to talk about Manoj Bhai. I think he gave a one of his best performances of his career. And so it's good. It's good that such films are celebrated, such films are being made, and there's a beautiful party here for that. So I'm not doing a film with Tapsee. We did that film 3 years back. बट आई थिंक अच्छा वक्त शुरू हो रहा है। 2017 3 फरवरी को रिलीज़ हो रही है, 2 जून या 3 जैन को हमारा प्रोमो आएगा, एंड आई होप आप लोगों को पिक्चर अच्छी लगे, लोगों को अच्छी लगे। यार ऑब्वियसली बड़ी कमाल की फिल्म है, एंड मनोज सर का मैं ऑलरेडी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, और उनकी परफॉर्मेंस सबको ही जानता है बहुत अच्छी, एंड आज बहुत खुशी है इतना बड़ा अवार्ड उन्हें मिला है, एंड वी ऑल आर हियर टू सेलिब्रेट। यार एक्चुअली अवार्ड्स मिले ना मिले, आई थिंक इनकी परफॉर्मेंस बात करती है, सो आई थिंक कोई भी परफॉर्मेंस जो है वो एक अवार्ड से सीमित नहीं की जा सकती। बट हाँ, डेफिनेटली आई थिंक इंडस्ट्री जो है वो हर तरह की फिल्म के लिए खुल रही है, एंड आई एम श्योर इस तरह की फिल्मों के भी आगे यहाँ पर भी और अवार्ड्स। थैंक यू सर, थैंक्स लॉट।